I remember the bad days. Do you? Middle class family ਚ ਉੱਠਿਆ ਸਿਲਵਰ ਸਪੂਨ ਦਾ। Let's unbox first. वाओ। तो अभी इसकी वॉइस टेस्टिंग करेंगे, फिर आपको अपने ओंकियो के 5.1 होम थिएटर की साउंड भी चेक कराऊंगा, तो ज़रूर सुनना वो। हेलो एवरीवन, तो वेलकम टू माय चैनल माउंटेन हाइट्स। नाम तो माउंटेन हाइट्स है, बट यहाँ पे मैं एक बहुत ही स्पेशल चीज़ जो है वो अनबॉक्स करने जा रहा हूँ। जो स्पेशली मैंने वो जो प्रोडक्ट है उसके बारे में मैंने जो सुना था वो चेक करने के लिए स्पेशली मैंने ये चीज़ ऑर्डर की है। और सबसे बड़ी बात की सेल भी चल रही थी, मेरा कोई प्लान नहीं था ऑर्डर करने का। मैं बात कर रहा हूँ मार्शल के, कौन सा था भूल गया, स्टैनबोर्न पता नहीं कौन सा है, अभी चेक करूँगा। कोई तो मंगाया मैंने, स्टैनबोर्न है, वो बोन तो नहीं, क्योंकि वो बोन मेरे लिए बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी ओंकियो का 5.1 होम थिएटर है। तो मेरे को एक्चुअली ऐसा शो पीस चाहिए था रखने के लिए, तो इसलिए मैंने वो ऑर्डर कर दिया कि वो अच्छा लग रहा था। जहाँ मेरे को रखना है, मैं दिखाऊंगा मैं कहाँ पे रखने वाला हूँ उसको। जहाँ मैंने रखना था उसको वहाँ पे बहुत ही प्यारा वो मतलब लगेगा, आई एम श्योर। तो 80 वॉट का है। चलिए शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग तो वैसे ऑनेस्टली ये देखिए, अनबॉक्सिंग जो है वो हमारे अमेज़ोन वाले बंदे नहीं करती थी। ये देखिए, ये हो रही है अनबॉक्सिंग, क्योंकि मैंने ऑर्डर किया था कि यार मेरे को अनबॉक्सिंग अमेज़ोन के द्वारा ही चाहिए, बिकॉज कई बार डैमेज प्रोडक्ट आ जाते हैं, उनको फिर वापस करने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। इसलिए अगर प्रोडक्ट डैमेज निकला तो उसी वक्त मैं वापस कर दूंगा और बोलूँगा कि भाई मेरे को ये नहीं चाहिए। बट अच्छा निकला, तो उसके बाद मैंने इसको दोबारा पैक किया स्पेशली आप लोगों को दिखाने के लिए। तो चलिए खोलते हैं इसको। तो इसका नाम है स्टैनमोर 2। मैं स्नोफॉल स्टोमोर पता नहीं क्या बोली जा रहा था, स्ट्रोमोर स्टैनमोर। सी नॉलेज भी नहीं है मेरे को इसके बारे में, बट देखने में बड़ा प्यारा है यार। स्पेशली मैंने देखने के लिए ली है कि इसको मैं रखूँगा उधर, दिखाता हूँ कहाँ पे रखूँगा इसको मैं। वो भी मैंने स्पेशली लास्ट वीक वो जगह बनवाई है इसको रखने के लिए। ये है जी पावर केबल और क्विक गाइड, एंड दिस इज सम लीगल नोटिस एंड सेफ्टी। चलिए इट्स टाइम टू रिवील दिस ब्यूटी। Beauty. Awesome. This is leather, right? This is leather box. ठीक है, इसको रखेंगे साइड पे और आपको देंगे 360 व्यू। यहाँ से ऐसे, ये देखो बैक साइड पे ये पावर कोड, ये है आपका RCA के लिए। अगर आप अपने मॉनिटर या टीवी वगैरह से कनेक्ट करना चाहते हो उसके लिए। ब्लूटूथ तो चलो है ही, ये वूफर के लिए, सब वूफर। और
बहुत ही अच्छी मार्शल की ब्रांडिंग आ जाती है इधर, ठीक है। तो चलिए अब इसको हम कनेक्ट करके देखेंगे कि कैसे ये कनेक्ट होता है। ओके, what was that sound? What was that sound? Let me switch off. Wow. Switch on. Cool. Cool. Okay. तो जी यहाँ पे आगे आ रहे यार, थोड़ा आगे हो। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है ऑक्स टू ऑक्स कनेक्टिविटी के लिए। यहाँ पे आ गया ब्लूटूथ, ये ऑक्स आ गया, ये RCA मोड आ गया टीवी के लिए। ओके, गुड। ये नेक्स्ट सॉन्ग, नेक्स्ट पॉज, नेक्स्ट करने के लिए इसको 3 सेकंड तक दबा कर रखोगे तो गाना नेक्स्ट हो जाएगा, प्ले। और जो इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें जो 80 वॉट की इसकी आउटपुट है, 80 वॉट आउटपुट का मतलब है कि जो 50 वॉट है वो इसके सब वूफर को जाता है, ओनली फॉर सब वूफर 50 वॉट्स, और 15 वॉट्स जो है वो इसके जो स्पीकर्स हैं इसके अंदर 2 कि वो उनमें जाता है। तो कितना हो गया, 80 वॉट्स के लगभग ये आपको साउंड आउटपुट देगा। बट वो 80 वॉट्स जो है ना वो लगता नहीं है 80 वॉट वो 200 250 इतने वॉट तक लगता है। चलो ठीक है जी, अब इसके लिए जो मैंने स्पेशल जगह बनाई है, अब इसको बाहर रखने का टाइम आ गया। इसको रखेंगे हम यहाँ, इसको उठाएंगे, ये आएगा। अब ये कैसा लग रहा है? लग रहा है ना ऑसम मौसम की तरह। मेरे पास एक और चीज़ पड़ी है, अगर उसकी वॉइस टेस्टिंग करनी है तो बट पकड़ना ज़रा, वो भी दिखा देते हैं। ये थोड़ा पोर्टेबल है, ये ब्लूटूथ है, कोई पावर कोड की ज़रूरत नहीं है। यह है 15 वॉट का, बट इसका इतना कुछ साउंड का कुछ ठीक है, लाउड है बट ओके है। वेल, नॉट एट ऑल कंपेरेटिवली विद दिस मार्शल। तो चलिए अब करते हैं इसको कनेक्ट इसकी ऐप से। ऐप स्टोर पे आपको मार्शल की ऐप मिल जाएगी। फिर आप जो ब्लूटूथ का बटन है उसको 3 सेकंड तक दबा के रखिए। देन यू विल बी एबल टू फाइंड योर ब्लूटूथ नेम, योर स्टैनमोर 2, आपका जो भी प्रोडक्ट है स्टैनमोर, वो बोन जो भी है उसको यहाँ पे आपको दिख जाएगा। और यहाँ पे आप सेटिंग भी कर सकते हैं यहाँ से, मतलब आपको उठने की ज़रूरत नहीं है, सीधा ऐप ओपन करिए। और अगर आपको वॉइस इंक्रीज़ करनी है या कम करनी है, या आपको इक्वलाइज़र चेंज करना है, हिप हॉप करना है, रॉक करना है, कुछ भी करना है, तो आप बैठे बैठे ऐप से ही चेंज कर सकते हैं। और ये देखिए, ये मेरा मॉडल ऑलरेडी सर्च हो चुका है। अभी तक ऑडियो मैंने कोई चलाया नहीं है, इसलिए यहाँ पे इट इज़ नॉट शोइंग एनीथिंग, नो ऑडियो, नो मीडिया इन्फॉर्मेशन। हेल्प आ जाता है आपको, एनालिटिक्स आ जाएंगे यहाँ पे। और चलिए हो गया है कनेक्ट, और अब करते हैं मार्शल स्टैनमोर 2 का साउंड टेस्ट। लेट्स स्टार्ट। I remember the bad days. Do you? Middle class family ਚ ਉੱਠਿਆ ਸਿਲਵਰ ਸਪੂਨ ਦਾ 23 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੱਢ ਦਿੱਤੀ ਕੋਈ ਜਨੂਨ ਨਾ। ਆਉ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਗੀਤ ਕੱਢ ਬਣਿਆ ਸਟਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਜਣੇ ਖੜਿਆ। Siga
आपको ओंकियो वाला भी दिखाता हूँ, उसकी साउंड भी चेक करवाऊँगा आपको, अपने ओंकियो के 5.1 होम थिएटर की साउंड भी चेक करवाऊँगा, तो ज़रूर सुनना वो। आइए आपको दिखाता हूँ वो। ये है वो होम थिएटर ओंकियो का। ये रिसीवर है और ये सब वूफर है, बहुत ही बड़ा सब वूफर है। ये इसका मिडिल स्पीकर है, ये साइड वाले स्पीकर हैं, और वो सराउंडिंग वो देखो।